यही है। तुम लोग मुझे क्यों पकड़ रहे हो? तुम शांति से बैठो। मैंने गलत नहीं किया। तुम लोग मुझे क्यों पकड़ रहे हो? तुमने गलत आदमी को पकड़ लिया है। असली गुनहगार गंजा आदमी है। जल्दी उस गंजे को पकड़ो। जी सर, मुझे माफ करना। बड़े सिर, तुम जा सकते हो। हमें खेद है, ये हमारी गलती थी। मेरे प्यारे दोस्तों, मुझसे दोस्ती करना चाहते हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करो।